आज बहुत दिनों के बाद मैं राइस मुकबंग करने वाली हूँ विद पोर्क। पोर्क का है, पोर्क बनाया है, मेरे बहन का बर्थडे पार्टी दिया है उसका दोस्त लोग के लिए। तो मैं मुकबंग बना रही हूँ, अभी खाने वाली हूँ, मैं मज़ा से खाऊंगी मैं अभी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हरी मिर्च, ऑनियन और कुकुम्बर और लेमन, माय फेवरेट। सो आई एम गोइंग टू हैव जूस भी है तो यहाँ में डाल खाओ पियो। यहाँ पे बहुत सारे बहन लोग हैं तो उन लोगों का आवाज़ भी आएगा। कौन किसका है? नहीं, ये मेरा होगा ना तो। ये सब मेरा नहीं है, मेरा नहीं है, ये फूफा का है। मुझे क्या? मेरा नहीं है, हम तो जूस नहीं है। गरम कर दो या नूनू बैठ के पी दो। अब नहीं पिया। हम तो जल बना देना, जल खाते हैं। हम लोग नहीं किया था बेचारा हमको बोल रहा था 10 जेंट्स की करने नहीं देगा ना 10 बजे तक कुछ नहीं है तो ना ले कम में आ करो तो आ मत ज़्यादा कुछ तो परसों भी नहीं पहुँचेगा पहले में।